गुड इवनिंग। ये सर हमारे पास में आए हुए थे जिनको नेक पेन की शिकायत थी और लेफ्ट हैंड में इनका दर्द जा रहा था, जिसका जो इन्होंने सिम्टम बताया उस हिसाब से कहीं ना कहीं इधर नर्व कंप्रेस कर रही थी और रेडिकुलोपैथी थी, विच इज़ नोन एज रेडिकुलोपैथी। द पेन इज रेडिएटिंग फ्रॉम नेक टू हैंड। और एमआरआई इनको एडवाइस करी थी हमने कि एक एमआरआई करा लीजिए, बट सर ने एमआरआई नहीं कराया। कोई बात नहीं, बोल रहे हैं कि फ्यूचर में अगर ज़रूरत होगी तो कराएंगे। अभी सर आज दिल्ली जा रहे हैं वापस और 10 दिन का करीब हमारे यहाँ ट्रीटमेंट इन्होंने किया है, जिसमें हम लोगों ने मिक्स रिहैबिलिटेशन किया, इनका कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट भी किया, ट्रैक्शन भी दिया, कपिंग थेरेपी करी, निडल करी, हिजामा किया। ये सारी चीज़ें हम लोग करते हैं। और कोई मेडिसिन, मेन चीज़ नो मेडिसिन, नो पेन किलर, नो स्टेरॉइड, ये हमारे सेंटर पे यूज़ नहीं होता है। हम लोग प्योर रिहैबिलिटेशन के ऊपर काम करते हैं। सर आपसे हम थोड़ा सा फीडबैक जानना चाह रहे हैं कि ये 10 दिन जो हमारे पास आप आए, ये कैसी जर्नी रही और कैसा फीडबैक रहा है? इनिशियली मेरे थोड़ा अपर नेक रीजन में पेन होता था, तो जैसे स्टार्टिंग किया था तो जैसे काफ़ी रिलीफ मिला था कपिंग थेरेपी और उससे, और अब पेन काफ़ी कम हो गया है, अब मतलब ना के बराबर है। और स्टाफ भी काफ़ी अच्छा है, फ्रेंडली हैं। सर ने भी काफ़ी क्या कहते हैं, जैसे जब मेरे पेन हो रहा तो सर ने भी कायरो करके उसको थोड़ा पेन को लेस किया था। सो आई वुड हाईली रिकमेंड इफ एनीवन विशेस टू जॉइन। थैंक यू सर। हमने इधर बीच कोई मेडिसिन, पेन किलर, स्टेरॉइड कुछ दिया आपको? नहीं। तो जो अभी हम काम कर रहे हैं एक मिशन के ऊपर, नो ड्रग फ्री एंड पेन फ्री लाइफ पे, और बिना मेडिसिन के काम कर रहे हैं। बहुत ढेर सारे आपके सामने पेशेंट आते हैं हु आर सफरिंग फ्रॉम sciatica, disc bulge, and they are wandering hither and thither for surgery and medicines. What will be your message to the public? Like if your disease can be cured without medicine and any drugs, so I will highly recommend that if you visit the place first, and you can see for yourself like how they are treating how the staff is treating the patients. They are very kind and they are very understanding regarding how the patient is feeling. थैंक यू सर। अभी एक परमिशन चाहिए, क्या ये वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? और आने के पहले आपने सोचा था कि 10 दिन में इतना आराम मिल जाएगा आपको? नहीं, इतना तो नहीं सोचा था, पर ठीक है, एक परमिशन दूसरे लोगों को हम दिखा सकते हैं वीडियो। चलिए अभी एक कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे सर का। रिलैक्स, ढीला छोड़िए और ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला, बस पेट के बल लेके आप पीछे कर लीजिए, रिलैक्स छोड़िए, बस लंबी सांस लेंगे, छोड़िएगा, लंबी सांस छोड़िए, छोड़िए, करंट देंगे, एक पिलो देंगे, बस बस नीचे का ऊपर का पैर मोड़ेंगे, रिलैक्स रखेंगे, आराम से ढीला छोड़ेंगे, ढीला ढीला ढीला, बस।